وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ إِنَّ الْحَمْدَ لِلَّهِ وَالصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ عَلَى رَسُولِ اللَّهِ وعلى آله وصحبه اجمعين. معزز ناظرین, قابل احترام خواتین, نوجوان دوستو, عزیز بچوں اور بچیوں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارے دین اسلام کی بنیادی باتوں میں سے ایک بات یہ ہے کہ اس دنیا کی زندگی کے بعد ایک دوسری زندگی ہمیں عطا ہوگی, اور اس زندگی کے اندر ہم مختلف مراحل سے, مختلف حالات سے گزریں گے. انہی حالات میں سے ایک حالت یہ ہوگی کہ ہمیں اللہ تبارک و تعالی ایک میدان کے اندر اکٹھا کرے گا. حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر کے قیامت تک جتنے بھی لوگ پیدا ہو چکے ہیں, سارے کے سارے لوگوں کو اس دن اس میدان کے اندر اکٹھا کیا جائے گا, اور اس دن زندگی کے سارے اعمال کا حساب و کتاب ہوگا, اس کا جائزہ لیا جائے گا. لوگ اپنے اپنے اعمال کے مطابق مختلف حالات سے گزریں گے. انہی حالات میں سے ایک حالت یہ بھی ہوگی جس کو امام مسلم نے اپنی صحیح کے اندر حضرت مقداد بن اسود رضی اللہ تعالی عنہ سے نقل کیا ہے کہ انہوں نے کہا کہ میں نے اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا, قیامت کے دن سورج کو اللہ کے مخلوق سے قریب کیا جائے گا, یہاں تک کہ وہ ایک میل کے قریب آ جائے گا. حضرات گرامی, آج سورج کروڑوں مائل کی دوری پر ہے. آپ ذرا تصور کریں کہ اتنی دوری پر ہونے کے باوجود اس کی گرمی کا یہ حال ہے کہ اس کی وجہ سے ہمیں پسینہ چھوٹنے لگتا ہے, اور اگر ذرا بھی پسینہ ہو جائے تو ہم بے چین ہو جاتے ہیں, اس گرمی کو برداشت نہیں کر پاتے ہیں, اور اس سے پناہ لینے کے لیے طرح طرح کی کوششیں کرتے ہیں. یہ سورج جب ایک مائل کی دوری پر آ جائے گا تو آپ ذرا تصور کریں کہ اس وقت اس کی گرمی, اس کے ذریعہ پہنچنے والی تکلیف کا کیا حال ہوگا. عامر بن سلیم بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو میل کا ورڈ فرمایا, ما ادری ما یعنی بالمیل, کہ ہم نہیں جانتے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میل سے مراد زمین کی وہ مسافت, دوری اور ڈسٹینس لیا جو مائل کے نام سے جانی جاتی ہے, یا میل سے مراد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ اسٹک اور وہ سلائی مراد لیا جس سے آنکھ میں سرما لگایا جاتا ہے. بہرحال آپ ذرا غور فرمائیں کہ جب آپ کروڑوں مائل کی دوری پر اس سورج کے ہوتے ہوئے اس کی گرمی ہمیں برداشت نہیں ہوتی ہے, تو چاہے زمین کی مسافت والی مائل ہو یا آنکھ میں سرما لگانے والی جو ہے میل ہو, کوئی بھی ہو, اتنا قریب جو سورج آ جائے گا تو بھلا ہم اس کی گرمی کا تحمل اور اس کی برداشت کیسے کر سکیں گے. حضرات گرامی, اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے ارشاد فرمایا کہ جب یہ سورج اتنا قریب آ جائے گا تو لوگوں کے جیسے اعمال ہوں گے, جیسے گناہ ہوں گے, جس قدر انہوں نے بدی اور برے کام کیے ہوں گے, اسی کے بقدر
वो पसीने में डूबे होंगे, उसी के बकदर सूरत से उनको तकलीफ़ पहुँच रही होगी। यहाँ तक कि कुछ लोग अपने गुनाह की वजह से उस सूरज के ज़रिया होने वाले पसीने इतना ज़्यादा होंगे कि उनके एंकल और टखने तक पहुँच जाएंगे, और कुछ लोग और ज़्यादा गुनहगार होंगे और उनके गुनाह की वजह के बकदर पसीना ज़मीन में इतना उनका इकट्ठा हो जाएगा कि उनके घुटने तक पहुँच जाएगा। इसी तरीके से जो और गुनहगार होंगे उनका पसीना उनके कब्र तक पहुँच जाएगा, और जो उससे बड़े गुनहगार होंगे तो पसीना उस दिन इस कदर उनका ज़्यादा हो जाएगा कि वो उसमें डुबकियाँ लगा रहे होंगे, डूब रहे होंगे। हज़रात ग्रामी, हमें सोचना चाहिए कि आज पसीना अगर इस कदर हो जाए कि हमारी सिगनट, हमारी बनियाइन पसीने से तर हो जाए, हम उसको बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं, जल्द से जल्द उसको बदन से जुदा करने की कोशिश करते हैं कि किसी तरह से राहत और सुकून मिले। अल्लाह न करे जब किसी की गुनाह की वजह से किसी का पसीना इस कदर होगा कि वो उसके घुटने के करीब होगा या उसके कमर तक होगा या उसमें डूब रहा होगा, उस वक्त ऐसे इंसान के बेचैनी, तकलीफ़ और मुसीबत, दिक्कत और दुश्वारी का क्या हाल होगा। ये चीज़ें इसलिए बयान की गई हैं ताकि हम और आप उस दिन की फ़िक्र करें। आज थोड़ी तकलीफ़ हमसे बर्दाश्त नहीं होती है, उस दिन ये बड़ी तकलीफ़ हमसे कैसे बर्दाश्त होगी, और वो दिन आज के दिन की तरह नहीं होगा बल्कि उसकी मुद्दत इस दिन के मुकाबले में 50,000 साल की बताई गई। तो हज़रात ग्रामी, ज़रूरत है इस बात की कि हम अपनी समझदारी से काम लेते हुए, जैसे हमारा ईमान है कि वो ज़िंदगी बहरहाल आनी है, यौमुल क़ियामा से बहरहाल हमें सबका पढ़ना है, और किताब सुन्ना के अंदर उसके जो हालात भी बताए गए हैं उससे हमें गुज़रना है, तो ज़रूरत इस बात की है कि हम उसके बारे में फ़िक्र करें। फ़िक्र करने का मतलब यह है कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी से बचें, दूर रहें, और इसी के साथ साथ हम उन आमाल के करने की कोशिश करें जो खुसूसी तौर पर उस दिन हमें इन मुश्किलात और मसाइब से बचाने का ज़रिया बनेंगे। आइए इस सिलसिले की एक हदीस और मैं आपको सुना दूं। यह हदीस भी सही मुस्लिम की है, रावी हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हैं, वो बयान करते हैं कि क़यामत के दिन जब इंसान परेशान होगा, कोई किसी का पुरसान हाल नहीं होगा, ऐसे वक्त में अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से ऐलान होगा, अइनल मुतहाब्बून बिजलाली अल्योम उज़िल्लुहुम फी ज़िल्ली यौमा ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्ली, कि कहाँ हैं वो मेरे बंदे, वो मेरी बंदियाँ जो मेरी खुशी के लिए, मेरे वास्ते, मेरी रज़ा के लिए आपस में मोहब्बत करते थे। यानी उनकी मोहब्बत दुनिया के माल और दौलत, दुनिया की तरक्की और दुनिया के फ़ायदे के लिए नहीं होती थी, बल्कि वो आपस में मोहब्बत जो करते थे वो ईमान की बेस पर करते थे, दीनदारी, तकवा, परहेजगारी की बेस पर करते थे। तो अल्लाह तबारक व तआला उस दिन ऐसे लोगों के बारे में ऐलान करेगा कि ऐसे लोग कहाँ हैं जो दीनदारी, तकवा, परहेजगारी की बेस पर, बुनियाद पर एक दूसरे से मोहब्बत करते थे, एक दूसरे से ताल्लुक़ कायम किए हुए थे। अलयौम उज़िल्लुहुम फ़ी ज़िल्ली यौमा ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्ली, आज ऐसे अपने बंदों और बंदियों को मैं अपने अर्श के साए में जगह दूंगा जिस साए के अलावा आज इस सूरज की गर्मी, उसकी धूप, उसकी तकलीफ़ से और कहीं साया मिलने वाला नहीं। तो हज़रात ग्रामी, हमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मेहरबानी से हमें वो तरीक़े भी सिखलाए हैं जिन तरीक़ों को अपना करके, जिन अमल और काम को करके हम उस दिन की मुसीबत और तकलीफ़ से बच सकते हैं, और उन्हीं कामों में से एक काम यह है कि हम जिससे भी मोहब्बत करें तो उसमें अल्लाह की रज़ा का ख्याल करें, दीनदारी के बेस पर करें। ये वो अमल है जिसको अल्लाह पसंद फरमाता है, और इस अमल की बेस पर, इसकी बुनियाद पर यौमुल क़ियामा में अल्लाह तबारक व तआला ऐसे नेक बंदों और बंदियों को इस सूरज की तकलीफ से बचाएगा और अपनी हिफाजत में रखेगा। हम दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला अपने अर्श के साए में हमें और आपको भी पनाह दे और इस यौमुल क़ियामा की तकलीफ़ और मुसीबत से हमारी और आपकी
हिफाजत करे। एक शेर मुझे याद आ रहा है यौमुल क़यामा के ताल्लुक से कि किसी शायर ने कहा है, यकीनन आएगा वो दिन कि जब महशर बपा होगा, वहाँ ना बाप भाई बेटे का, न बेटा बाप का होगा, न हम शीरा बिरादर की, न जोजा होगी शोहर की, वहाँ दहशत के मारे भाई से भाई जुदा होगा। वो दिन होगा कि घबरा जाएंगे जिसमें पैगंबर भी, जलाल हक का उस दिन तारी सब पे दबदबा होगा। तो हजरात ग्रामी, हम उस दिन की फ़िक्र करें, नेकियाँ और नेक काम करें, गुनाह मासियत से बचें। हम अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करते हैं कि परवरदिगार आलम ने जैसे हमें और आपको दीन इस्लाम की दौलत नसीब फरमाई है, उसी तरह से दीन इस्लाम के जो बताए हुए आमाल हैं, अहकाम हैं, कवानीन और ज़ाब्ते हैं, अल्लाह तबारक व तआला उसी के दायरे में हमें ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए और अपने महबूब और मकबूल बंदों में हमारा और आपका शुमार फरमाए। आमीन। अक़ुल क़ौली हाज़ा अस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरूहु मिन कुल्लि ज़म्ब इन्नहुल ग़फूरुर रहीम वआख़िरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु।